सोनस कुकिंग। और आज मैं बनाने जा रही हूँ हैदराबादी कच्चे गोश्त की चिकन दम बिरयानी। इस बिरयानी की खास बात यह है कि कच्चे गोश्त को राइस के साथ बहुत लो हीट पे दम पे तैयार किया जाता है। तो लो हीट पे पकने की वजह से इस बिरयानी में वाकई बिरयानी का फ्लेवर और इसमें स्पाइसेस का बहुत खास ब्लेंड यूज किया जाता है, जिसकी वजह से इस बिरयानी में बहुत फ्लेवर होता है। तो इस बिरयानी को किस तरह से तैयार किया जाता है, इसके लिए क्या टेक्निक्स यूज की जाती हैं और इसके लिए कौन कौन सी इंग्रेडिएंट्स की जरूरत है वो देख लेते हैं। मैरिनेशन के लिए हमें चाहिए चिकन, योगर्ट। मैंने हाफ फ्राइड ऑनियन लेके उसे योगर्ट के साथ ग्राइंड कर लिया है। ऑनियंस और ऑयल, क्यूमेन पाउडर, रेड चिली पाउडर, टर्मरिक पाउडर, कोरिएंडर पाउडर, गरम मसाला, सॉल्ट, गार्लिक पेस्ट, जिंजर पेस्ट, होल गरम मसाला भी ले रही हूँ और जायफल, गुलबादियान, जावित्री, इन सब चीजों को मैंने पीस लिया है। तो यहाँ पर मेरे पास पिसी हुई यही सब चीजें रखी हुई हैं जो मैं यूज करूंगी मैरिनेशन में। और हमें चाहिए बिरयानी बनाने के लिए गुड क्वालिटी बासमती राइस। बॉईल करने से पहले चावलों को वॉश करके सोक करके रखेंगे आधे घंटे के लिए। टोमेटोज, उनको मैंने बहुत थिन स्लाइस में काटा हुआ है। जब मैं बिरयानी की लेयर्स लगाऊंगी तो जब मैं ये यूज करूंगी। और हमें बॉईल करते वक्त राइस को ऑयल चाहिए होगा। यहाँ थोड़ा सा गरम मसाला है, साबुत गरम मसाला, हरी मिर्चें, चॉप्ड कोरिएंडर और मिंट लीव्स हैं। और हमें चाहिए होगा सॉल्ट। ये सारी इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो बिरयानी में जाएंगी। हाफ ऑफ लेमन जूस, चंद कतरे केवड़ा एसेंस के, ऑरेंज कलर, रेड कलर, येलो कलर हम यूज करेंगे। अब चिकन मैरिनेट कर लेते हैं। सबसे पहले गार्लिक, जिंजर, योगर्ट एंड फ्राइड ऑनियन का मिक्सचर है ये, सॉल्ट, गरम मसाला, ये जो हमने नटमेग और वो जायफल जावित्री उसको पीसा था, ये हल्दी, रेड चिली पाउडर, धनिया, कोरिएंडर पाउडर, ये होल गरम मसाला भी जो है ये भी, योगर्ट, ऑयल, क्यूमिन या जीरा पाउडर और ये हाफ लेमन जूस भी ऐड कर दें। फ्राइड हाफ अनियन मैं सेव करके रख रही हूँ। जब मैं चावल ऐड करूंगी दम पर इसको रखने के लिए तब ऐड करूंगी। अब इसको मिक्स कर लेते हैं। तो ये अब मिक्स हो चुका है। इसको 1 आवर के लिए फ्रिज में रख दें तो ये बहुत अच्छी तरह मैरिनेट हो जाएगा और इसके बाद जो है बिरयानी बनाएंगे। चावलों के लिए पानी उबलने के लिए रख दिया है। अब मैं इसमें जीरा डाल रही हूँ, गरम मसाला डाल रही हूँ, इसमें तेज पत्ता और भी दूसरा गरम मसाला वो सब इसमें मिक्स कर दूंगी। हरी मिर्चें। तो अब ये सब चीजें डाल के इस पानी को उबलने देंगे तो इन सारे मसालों का फ्लेवर पानी में आ जाए। तो जब हम राइस बॉईल करेंगे इस पानी में तो राइस जो है वो बहुत फ्लेवरफुल होंगे। तो अब इसको उबलने देते और मैं इसको कवर कर देती हूँ। अच्छा, यहाँ पर मैंने पैन में चिकन की लेयर लगा दी है। तो ये हमारा पैन तैयार है दम देने के लिए। पानी बॉईल हो चुका है तो अब मैं इस पानी में से जो एक्सेस गरम मसाला है वो मैं निकाल लूंगी, क्योंकि गरम मसाला जो है वो मैंने अपनी मैरिनेशन में भी डाला है चिकन में। तो अब हमें इसकी जरूरत नहीं है क्योंकि फ्लेवर जो है वो ऑलरेडी पानी में आ चुका है।
अगर बहुत ज्यादा गरम मसाला होता है तो वो खाते हुए मुंह में आता है, जो कि बिरयानी के टेस्ट को खराब करता है और खास तौर पे बच्चों को बहुत परेशानी होती है। ग्रीन चिलीज और बे लीफ जो है मैंने वापस ऐड कर दिए हैं, क्योंकि ये खाते हुए नजर आ जाते हैं तो इजीली आप इसको निकाल सकते हैं। अब मैं इसमें राइस ऐड करती हूँ। अब 4 टेबलस्पून नमक भी डाल दें। ऑयल से जो है चावल बहुत खिले खिले रहते हैं और इसे उबलने दें और इन चावलों को 75% बॉईल करना है। राइस बॉयल हो चुके हैं, अब बिरयानी की लेयर लगाना शुरू करते हैं। मैंने ये फ्राइड ऑनियन जो है वो ऐड कर दिए इसमें। अब ये मैं टमाटर लगा दूंगी इसमें, इनका बहुत जबरदस्त सा फ्लेवर आता है और ये बिरयानी में बहुत मजे के लगते हैं। हमारा ये हरा मसाला, पुदीना, हरी मिर्चें। अब मैं इसमें चावल ऐड कर रही हूँ। ये देखिए चावल कितने खिले खिले और ये हमारे अभी फुली कुक्ड नहीं है। इस ऑयल में ऑनियन फ्राई की थी, यही ऑयल जो है मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पर। अब इस पे रेड, ऑरेंज, येलो कलर भी डाल दें। मैंने कलर में केवड़ा भी ऐड किया है, चंद ड्रॉप्स, तो उसकी भी बड़ी जबरदस्ती खुशबू आएगी। ये थोड़ा सा घी है जो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, क्योंकि हमारे चावल जो हैं वो बिल्कुल खिले खिले से रहने चाहिए। ये जो आटा है ये लगाया जाएगा इसके ऊपर। जो लोग आटा नहीं लगाना चाहते वो इसको एल्युमिनियम फॉइल से भी कवर कर सकते हैं। अब इसको बंद कर देंगे। बहुत अच्छी तरह बंद कर दें इसको। आप इस बिरयानी को स्टोव टॉप या तवे पे भी दम दे सकते हैं। मैं इसको दम दे रही हूँ अवन में। मेरा अवन ऑलरेडी प्री हीटेड है एट 400 डिग्री पर। पहले इसको दम दूंगी एट 400 डिग्री पर 15 मिनट्स के लिए। आफ्टर 15 मिनट्स इसका टेम्परेचर ले आएंगे 300 पर। फिर इसको दम देंगे 300 डिग्री पर तकरीबन 30 to 40 मिनट्स के लिए। तो मैं इसको अवन में रख रही हूँ। अब इसको 45 मिनट हो चुके हैं। अब इसे खोल के देख लेते हैं। बिल्कुल गल चुके हैं और बिल्कुल अलग अलग नजर आ रहे हैं। अब इसको थोड़ा सा मिक्स करते हैं। बहुत जबरदस्त सी खुशबू आ रही है और बहुत देखने में भी बहुत जबरदस्त लग रही है। और जो हमने कलर डाला था वो कितना जबरदस्त लग रहा है इसमें। चिकन जो है वो गल चुकी है कंप्लीटली। तो अब मैं इसको डिश आउट कर लेती हूँ। चिकन दम बिरयानी तैयार है। मजेदार हैदराबादी कच्चे गोश्त की चिकन दम बिरयानी तैयार है। ये वो बिरयानी है जो खास मौकों और खास दावतों में तैयार की जाती है। आप भी इस बिरयानी को अपने किसी खास मौके और दावत पे बनाएं और मुझे अपनी फीडबैक दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस ऑनेस्ट कुकिंग। बाय फॉर नाउ।